भी एक्सेफ जागवार है, इसका बैटरी रिप्लेस करने के लिए पहले आप सामने से दूसरी बैटरी से जंपिंग केबल लगा के प्लस माइनस सामने टर्मिनल आता उसमें जंप करना पड़ेगा और करंट देना पड़ेगा, जब जाके बैटरी खोलना पड़ेगा जागवार का। अगर आप डायरेक्ट ऐसे ही जाके जागवार एक्सेफ का बैटरी सिर्फ एक्सेफ का बैटरी खोले तो गाड़ी चले जाएगा सेफ मोड में। और इसको अनलॉक करने के लिए पड़ेगा आपको चार्ज 32 to 35,000 कोडिंग करना पड़ेगा। और गाड़ी जंप करने के बाद हम गाड़ी को स्टार्ट किया और गाड़ी स्टार्ट हो गई। और सामने जाके इसका प्रॉब्लम चेक किए, मिस फायरिंग नहीं हो रही थी गाड़ी। और फिर भी हम थोड़ी देर तक रनिंग रखे गाड़ी को तो फिर भी मिस फायर नहीं मिला हमको। और सामने का फिटिंग बाकी रह गया था तो सारा फिक्स करके हम निकल पड़े लॉन्ग ट्रायल देखने के लिए। तो लॉन्ग ट्रायल देखने के बाद हमको मिस फायर नहीं मिला तो गाड़ी तो पूरा फिनिश हो गया गाइस और प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई।